आज हम करेंगे पालक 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 पालक। आज हमारे हेल्पर हमारे साथ है हेल्प के लिए। वाह अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो ना? कैसे हैं आप? सेना मीना। ओह मलिका's मरद, बेटीज मरद एंड उसकी सेकंड वाइफ एंड सीनो वाइट और उसका मर्द धूप में। यार ये देखो ये हुआ पड़ा है, तो हमारा हेल्पर हमारे साथ है हेल्प के लिए, तो इसके लिए हम इसका शुक्रिया अदा करते हैं। वाओ वेरी अमेजिंग। A bridge? Thank you. No, bye bye, no bye. A bridge. Assalamu alaikum. Shake it. Assalamu alaikum. Yay, good guys. Oh my God! Wow! पैरेट को फूड डाले, की निकाले की। और अब हम आपको खोलने के तरीका बताएंगे कि लोग कैसे खुलता है। हाँ क्यों है? you can try bridge। I could try. मैं ट्राई करूँ। ओके ऐसे फिर ऐसे। वाह चलो ना। डर गई। ठीक है। आगे हो ना, भैया ड्रोन बंद करो ना। रुका अबे आए बहुत बकरिया। बहुत खट्टा बहुत खट्टा क्यों है? बहुत खट्टा क्यों है? ये हाँ बहुत गद्दा। ये गद्दा नहीं पानी है साहब। ये अभी कपड़े धुल रहे हैं ना, वो पानी है इसका। पानी है इसका। हाँ भी ड्राई हो जाएगा ये सूख के। चाय हाथ तो बहुत गंदा क्यों है? उसे साफ करने के। तो आप इसको टच ना करो, ये डर्टी है ना सारा। ऐसे? हाँ डोंट टच दिस, डोंट। बहुत गंदा क्यों है? बहुत गद्दा इसलिए है क्योंकि ये गद्दा है ना। शफा अगले साफ करो। हाँ कपड़े वो देखो आपका, इधर हाँ इधर हैंड करो इधर। ये देखो, ये देख रहे हो आप? नहीं। इसको ऐसे साफ करेंगे, ऐसे साफ करो। बहुत गंदा क्यों है? आपने पेरेंट्स को मिला नहीं? हेलो हाय नहीं किया पेरेंट्स को? हेलो मेरे बैगो। हेलो पेरेंट्स। हेलो पेरेंट्स। I wish you want to look baby, parrot's baby. Where is the parrot's baby? You is my baby. Guess where is parrot's? Do you like parrot's baby? Yes. You want to see? I want to see. Okay. Come here. Knock knock. Knock knock. Here. Knock knock. Let me check me. Oh, so cute.
So sweet. So sweet. यस बड़े क्यूट लग रहे हो यार, बड़े क्यूट लग रहे हो। So sweet. You like that? Like bird. You like babies? So mommies. This is mommy. Yes, mommy and daddy. Mommy and baby. Yes. Oh, I love you. Here? Okay. So sweet. Yes, so quick. No, we can just close the door because it's too cold. Okay, thank you. मलिका के भी देख लेंगे इसी बहाने। ओहो, can you see your baby? माशाल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह। Can I see your baby, please? वो है। I am sorry, Malika. एक मिनट मैं नहीं open करते। नहीं ऊपर नहीं करते अभी बस हो गया वो सर्दी है ना ज्यादा सर्दी में ओपन कैसे करेंगे गुगा अबे यार माशाल्लाह माशाल्लाह very queen या मलिका Open it. Oh, no, please. अच्छा, wait. यार, मलिका की बेटी का भी बच्चा निकल आया है। बहुत मुबारक। अबे, ऊपर मलिका इधर भी बेबी है और एक उधर बेबी है और 3 इधर बेबीज है इसमें। ओके। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल आप सबके। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। यार मैं ना सलाम दुआ करना भूल गया था आप सबसे। I love you. आपको तो पता ही है Hello. कितना मसरूफ हूँ मैं। Mashallah. Wow. Show me bird. Yes, you can see. Show me. This is very cold. Show me. Okay, show you, but just last time, okay? So cute. You like that? Yes. So cute. Yes, so good. Shut the door. Thank you. Okay. Now we give it a breakfast, okay? Give me. I'm going to do it fast. Yeah. Okay. अल्हम्दुलिल्लाह यार ऊपर भी काका आ चुका है और एक मलिका तो देख ही नहीं दे रही। क्या पता एक है कि अभी 2 हो चुके हैं, उसके पता नहीं है, नहीं पता। उसको मैं ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करता क्योंकि उसको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। तो मलिका की बेटी भी माँ बन चुकी है। मुबारक हो, तुम दादा बन गए हो। तू मेरा पुत्र मसीह का रहे हैं। मलिका दादी बन गई है। अल्हम्दुलिल्लाह यार। ये जो है ना ये वाली जो उसकी सेकंड वाइफ है, इसके देख रहे हो पेट देख रहे हो उसका, ये भी अंडा देने वाली है अभी, जल्दी ही आ जाएगा। अब इनको नाश्ता पानी देते हैं, खाना शाना सब कुछ इन्हें प्रोवाइड करते हैं, फिर बात करते हैं। दीदी खोलो चड्डी। दीदी खोलो चड्डी। Why? दीदी खोलो चड्डी। वो खुला हुआ है, वो देखो डोर खुला हुआ है, वहां से आ सकते हो तुम। दादी आवाज़ें खोलो। आवाज़ें खुला हुआ है यहाँ पे। आवाज़ें खोलो। नो आवाज़ें खोलो। On this
This so nasty. Yeah, this is so nasty. You can't come inside. Daddy, जी आवाज़ खोलो. आवाज़ें थोड़ी आवाज़ें तो यहाँ है. Yes. Welcome. Okay. खोले थे. नो आपसे खुलेगी नहीं फिर. अब्रिश. Daddy, ये आवाज़ खोलो. दरवाजा कैसे खोलो आप? उसको खोलो उसको. प्लीज ओपन द डोर. या मुझे पता है इसमें नहीं खुलेगी. वेट. ओपन. हाँ, गुड गर्ल. Hi, babe. How birds? Mashallah. Wow, so sweet. So quick. Yes. You know, I'm so good at her. Oh, that's so good. उसकी चिकन नानी है, चीना उसका पानी है. हाथ का दिखाएंगे, बाइब करो तो चकी. अब करो. वो कैसे कर रहे हो? वो बेचारा बेजुबान है ना. आप करो. आप उसे बताओ कैसे करो. अब करो. अब करो. अब करो. अब करो. Oh, don't scare. Mania! ओहो, बट बुबू चाहिए. हाँ, वो उठ जाएगा. बुबू उठ चाहिए. She's walking. Yes. अब इसको पैरेट को दे. आज जी हमने ना इसके लिए बनाया है साग ते गंदम क्योंकि आटा होता है. ते आटे की रोटियां बहुत बढ़िया बनती हैं. तो ये पराठा बनाएंगे आटे का. पहले इसको पीसेंगे, फिर इसका कुछ करेंगे. तो जिनके चिक्स है उन्हें हम ज़्यादातर देंगे. तो ये जो स्नो वाइट है इसे हम डोंट. हेलो. ओके leave me. ये मुझे ढूंढ रही है. मैं इधर छुपा हूँ. डर गई. हाइड एंड सीक. वेट. हाइड एंड सीक बाद में खेलेंगे ना. पहले इनको. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. आ रही. Go! उसको upstairs. इंजेक्शन लगाएं आपको. आपको यहाँ पे. चलो. क्यों? इंजेक्शन. Come here. I don't like it. I don't like it.
No, just one injection of this. You love. Come here. Come out. Yeah, just one injection. Here. Here. Okay, give me cap. जहन्नमी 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 जहन्नमी। आ जाओ यार, इनका पानी बना लेंगे। I'm sorry। हाँ, इधर यहाँ लग गया हुआ है। हाँ, ओके। अभी वो डर गई है, वो नहीं आएगी भी। अब ये बना लो। ये देखें जी, इंजेक्शन मैंने भर लिया। गुड्डू की बारी। ओके। I'm sorry। ओके। Yeah। Wow, yes. You like ponytail? Okay। यार, दाना पानी सबको हो गया। अच्छा जी, अभी मैं क्या करने का सोच रहा हूँ, जो यहाँ पे 3 चिक्स हैं ना जंगली के, वो मैं दूंगा मलिका को। मलिका के जो 1 या 2 हैं, या पता नहीं कितने हैं, 1 देखा था मैंने, बाकी तो देखने नहीं दिया उसने आज भी कल भी। तो ये इसका जो चिक है ना, मैं इधर दूंगा, क्योंकि इसका भी छोटा चिक है, इसका भी छोटा चिक है मलिका का। तो मलिका का चिक मलिका की बेटी को दे दूंगा, और ये वाला जो तीनों है ना, ये मैं दे दूंगा मलिका को। सही है। तो ये मेरा प्लान। तो प्लान कामयाब होता है कि नहीं, ये देखेंगे, टाइम बताएगा। मैं पहले इसकी प्रोग्रेस देख लूँ ना, कि ये चिक को सही तरह से डोंट, टूट जाएगा यार। ओए इट्स ओके। तो यार देखेंगे ये कि क्या चक्कर चलता है। ओ कैट्स लर्निंग, कैट्स डोंट अफ्रेड। तो देखेंगे कि क्या होता है, क्या करता हूँ। बाकी सब ठीक ठाक है, बाल लैट है जी। हाँ, कैट लड़ रही है बाहर, साथ वाले घर में लड़ रही है। चलो अल्लाह हाफिज कह दो। अल्लाह हाफिज। यस, ये भी बोल दो, सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब लाइक शेयर सब्सक्राइब। ओके जी, अल्लाह हाफिज। मिलते हैं कल एक नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज। आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है,